नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का एक बार फिर से हमारे इस वीडियो में। फ्रेंड्स, अगर आप रात के घर्राटे से परेशान हैं, कोई भी इंसान अगर घर्राटे लेता हो तो उसका आस पड़ोस वाला कोई कभी सो नहीं सकता, वो बहुत परेशान हो जाता है। तो ये घर्राटे वाली प्रॉब्लम अगर जड़ से ख़त्म करना चाहते हैं तो बहुत ही चमत्कारी और एक आयुर्वेद तरीका है दोस्तों। इस उपाय से आप घर्राटे हमेशा के लिए ख़त्म कर सकते हैं और घर्राटे का जो प्रॉब्लम है इससे आप निजात पा सकते हैं। पहला उपाय है दोस्तों कि रात को गाय का देसी घी, रात को गाय का घी हल्का सा गर्म करके 2 से 4 बूंद दोनों नाखूनों में डाल लें। सिर्फ 2 से 3 दिनों में ही हमेशा के लिए यह प्रॉब्लम जड़ से हट जाएगी। तो फ्रेंड्स, ये उपाय आप करके देखें। दूसरा उपाय है, सोते समय अपने शरीर को पूर्ण आराम दें तथा सोते समय ध्यान रखें कि किसी भी अंग पर जोर ना पड़े। तीसरा उपाय है, अधिक भोजन ना करें तथा अधिक देर तक जागने से भी बचें। चौथा उपाय है, नाड़ी शुद्धि के लिए अनुलोम विलोम प्राणायाम करें। इससे भी आपको कभी भी लाइफ में घर्राटे वाली प्रॉब्लम हट जाएगी और ऐसी प्रॉब्लम कभी भी जिंदगी में नहीं आएगी। फिर पांचवा उपाय है दोस्तों, शराब व सिगरेट आदि नशीले पदार्थों का सेवन नहीं करें। अगर इन चीज़ों का सेवन करते रहेंगे तो यह प्रॉब्लम जड़ से ख़त्म नहीं होगी। तो फ्रेंड्स, ये थे उपाय जिनसे घर्राटे वाली प्रॉब्लम जड़ से ख़त्म हो जाएगी। इसमें कोई बड़ी बात नहीं है, बहुत आसान चमत्कारी घरेलू इलाज है, इनसे आप ये प्रॉब्लम हटा सकते हैं। थैंक यू फ्रेंड्स, इस वीडियो को लाइक ज़रूर करके जाएँ और वीडियो पसंद आया तो प्लीज़ लाइक ज़रूर करें और देसी घी का फ़ायदा उठाएं। इससे आपकी घर्राटे वाली प्रॉब्लम जड़ से हट जाएगी, एक दिन में ही फ़ायदा आपको दिखने लगेगा। थैंक यू फ्रेंड्स, थैंक यू, गुड बाय, गुड डे।